وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين فاطر السماوات والأرضين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد. نماز گزاران عزیز, نماز میں انسان جتنا دلچسپی کے ساتھ, جتنے شوق اور رغبت کے ساتھ ارکان نماز کو بجا لاتا ہے, وہ اتنا ہی نماز سے لذت اٹھاتا ہے اور لطف حاصل کرتا ہے. ائمہ علیہ السلام, معصومین علیہ السلام کی سیرت یہی رہی ہے کہ چونکہ ان کا رابطہ خدا سے بہت ہی مضبوط اور مستحکم تھا, وہ نماز کو خدا سے ملاقات کا ذریعہ سمجھتے تھے, لہذا ائمہ علیہ السلام خصوصاً مولا کائنات چوتھے امام وغیرہ کے بارے میں ہے کہ جیسے جیسے نماز ختم ہونے پر آتی تھی ویسے ویسے ان کا گریا بڑھ جاتا تھا, رونا اور بڑھ جاتا تھا کہ اب میں خدا کے ساتھ ملاقات کرنے سے محروم ہو رہا ہوں. ایک خاص وقت ہے, قرآن اور نماز کے بارے میں یہی ہے کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تم خدا سے ملاقات کرو تو قرآن کی تلاوت کرو, اور چاہتے ہو کہ خدا تم سے ملاقات کرے تو تم نماز پڑھو. نہ یہ روایات کا مفہوم ہے. تو ائمہ علیہ السلام چونکہ ان کا خشوع اور خضوع نہایت ہی بلندی پر تھا, لہذا وہ نماز کے ختم ہونے پر یا ماہ مبارک رمضان کے ختم ہونے پر باقاعدہ طور پر گریا کرتے تھے. اس کے علاوہ ہم علماء اور افاضل اور بزرگان کے واقعات کو دیکھتے ہیں, تب بھی بہت سارے ایسے علماء ملتے ہیں. آیت اللہ ان کے بارے میں ایک مشہور داستان ہے, اس کو بھی استاد حسین انصاریان نقل کرتے ہیں کہ سید محمد باقر درچہی, ان کا نام ہے, بہت بڑی شخصیت ہے, ان کے بارے میں استاد حسین انصاریان نقل کرتے ہیں کہ یہ بھی دوسرے سجدے سے سر اٹھاتے تھے تو کبھی ان کو نہیں دیکھا گیا کہ ان کی آنکھوں سے آنسو نہ نکلے ہیں. تو یہ ان کی عبادتوں کا معیار ہوتا تھا, اور یہی استاد حسین انصاریان نقل کرتے ہیں. آیت اللہ بروجردی, ان کی عمر کافی ہو چکی تھی, بزرگ پیری کے عالم میں, بڑھاپے کے عالم میں بھی واجب نمازوں میں تو پڑھتے ہی تھے لیکن مستحب نمازوں میں بھی رکوع اور سجدے کو سات سات مرتبہ ذکر کے ساتھ پڑھتے تھے. یعنی بزرگی کے عالم, ہمارے لیے اتنا ہے کہ بس ایک طریقے سے فرض ہمارا ادا ہو جائے, لیکن جو اس کی لذت کو جانتا ہے وہ بہتر جانتا ہے کہ کس طریقے سے نماز ادا کی جائے. تو آیت اللہ بروجردی سبحان ربی العظیم الحمد سات مرتبہ, ہے نا, اسی طریقے سے سجدے میں بھی ذکر سجدہ کو سات مرتبہ گریے کی حالت میں پڑھا کرتے تھے. تو یہ ان کا شوق تھا. اور بعض علماء اس کی دونوں علتیں بیان کی گئی ہیں, خوف اور شوق, یعنی ان کو اس بات کا خوف تھا کہ ہم نے نماز تو پڑھی ہے, پتہ نہیں پوری توجہ کے ساتھ نماز ہم نے پڑھی ہے یا نہیں, تو پھر انہوں نے اپنی قضا نماز کی ہے. اس میں سے آیت اللہ حاج سید احمد خان ساری, ہے نا, یہ بہت بڑے بزرگ عالم دین, ان کے حوالے سے ملتا ہے کہ 90 ایئرس کی ان کی عمر تھی جب ان کا انتقال ہوا ہے. تو بہرحال اب 15 سال کو چھوڑ کے 15 سال میں جو نماز واجب ہوتی ہے اس حساب سے, تو انہوں نے ایک مرتبہ کبھی قضا نماز نہیں کیا اپنی پوری زندگی میں, ہر واجب نماز کو انہوں نے ادا کیا ہے, لیکن اس کے علاوہ 2 مرتبہ اپنی زندگی ہی میں انہوں نے قضا نماز ادا کیا ہے کہ شاید میں نے صحیح سے پڑھا ہے یا نہیں.
तो उस्ताद हुसैन अंसारिया नकल करते हैं कि ये अहमद खान सारी जो आयतुल्ला बुजुर्ग थे उन्होंने अपनी ज़िंदगी में 240 साल की नमाज पढ़ी है। तो ये खुदा की तरफ से शौक़ भी है खुदा से मुलाकात का, और अपनी तरफ से खौफ भी है कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं नमाज के लिए खड़ा रहा हूँ और हमारा जहन दूसरी तरफ चला गया हो, इस खौफ से ना। लेकिन ये हमारा तो आलम बहरहाल एक फ़र्ज हमें निभाना है। कुरान की आयत भी यही है, इन्ना लकबीरतुन इल्ला अलल खाशईन, नमाज लोगों के लिए एक बोझ है मगर जो खुशू रखते हैं। चौथे इमाम की दुआ है, वो पढ़ता हूँ तो बहुत अजीब सा महसूस होता है। चौथे इमाम एक दुआ करते करते परवरदिगार से मुनाजात के दौरान कहते हैं, परवरदिगार मुझे उन लोगों में से करार ना दे जो नमाज को बोझ समझते हैं, है ना। तो ये हर एक के बस की बात भी नहीं है, लिहाजा खुदावंद आलम ने भी अजर और सवाब को भी जो रखा है वो इंसान की अक्ल और उसकी नीयत और उसके खुशू और खुजू के हिसाब से ही अल्लाह ने अजर भी रखा है। बहरहाल अरकान नमाज में से तरतीब और मवादात, इसकी ख़ास हिकमतें मुझे मिली नहीं और वक्त बहरहाल कल मैं था नहीं इधर, तो ज़्यादा तहकीक भी मैं नहीं कर सका। बस अरकान को मुकम्मल करने के लिए दो चार मिनट आपके सामने बयान कर दूं। नमाज में और दीगर अक्सर अहकाम में तरतीब की शर्त है, यानी तरतीब और मवादात, आप ये इस्तेलाहात सुनते रहते हैं। तरतीब का मतलब यानी किसी भी अमल को उसी कैफियत से बजा लाना जिसका मखसूस तरीक़ा बयान किया गया है। तो हर अमल में तरतीब का मतलब अलग है। वज़ू में तरतीब का मतलब यह है कि पहले चेहरे को धोए, वाजिब वज़ू अगर हम देखेंगे, फिर दाहिने हाथ को, फिर बाएं हाथ को, फिर सर के मस्से को, फिर पैर के मस्से को, यानी एक तरतीब ज़रूरी है। इसी तरीके से अगर हम गुस्ल या गुस्ल जनाबत में जो तरतीब की बात करते हैं तो पहले सर गर्दन ही धोए, है ना, सर की जगह दूसरी चीज़ पहले धो लिया, बाद में फिर सर आखिर में धोया, इससे बातिल होता है। तो तरतीब का मतलब जो अमल की कैफियत बयान की गई है उसे पूरे तरीके से फॉलो करना। या गुस्ल मैयत में जब हम कहते हैं तरतीब, तो इसका मतलब ये कि सबसे पहले आबे सिदर से, फिर उसके बाद आबे काफूर से, फिर आबे खालिस से। इसी तरीके से हर अमल में तरतीब बयान की गई है, उसी तरतीब को फॉलो करना ये उस अमल के सही होने के शरायत में से है। तो इसकी एक ही गरज और एक ही मकसद इसका ज़ाहरन नज़र आता है तरतीब का, वो ये कि खुदा बंदे आलम भी यही चाहता है कि बंदा शरीयत का पाबंद हो जाए, ना ये कि शरीयत को अपना पाबंद बनाने की कोशिश करे, है ना। हमें दीन बनाने की ज़रूरत नहीं है, बने हुए दीन को हमें फॉलो करना है, सही है ना। तो जिस कैफियत को बयान किया गया है उसी कैफियत को फॉलो करने का नाम तरतीब है। और ये नमाज के हवाले से अगर हम देखें तो ये वाजिबात नमाज में से है, यानी क्या एक सिस्टम को अहमियत देना उस सिस्टम की अजमत को बढ़ा देता है। नमाज के लिए एक सिस्टम बयान किया गया है कि पहले रुकू ही होना चाहिए, बाद में सजदे, पहले तशहुद, फिर सलाम, एक तरतीब बयान की गई है। तो बहरहाल ये वाजिबात में से है, अगर कोई जानबूझकर इसकी रियायत नहीं करता तो फिर उसकी नमाज बातिल हो जाएगी, क्योंकि वाजिबात नमाज में से ये भी एक है। तो सबसे आखिर में बात आती है मुआदात की। मुआदात यानी किसी भी अमल को पै दर पै बजा लाना है, यानी बगैर किसी फासले के। मिसाल के तौर पर हम नमाज पढ़ रहे हैं, आखिरी रकात है, तशहुद हमने पढ़ लिया, फिर दो मिनट हम खामोश हो गए ऐसे ही, फिर बाद में जाके वो याद आया, फिर हम सलाम पढ़ रहे हैं, तो इतना फासला जो है ये नमाज को बातिल कर देता है, सही। मुआदात यानी नमाज के अरकान में से बग़ैर किसी डिस्टेंस के, है
है ना, बहुत ज़्यादा फासला ना हो उसके एक अमल के बाद दूसरा अमल फौरन बिला फासला। या अगर हम वजू में कहें मुआना, तो चेहरा धोने के बाद हम इतनी मकदार में खामोश ना हो जाएं कि दूसरा जब हम हाथ धो रहे हैं तो उस वक्त तक चेहरा का पानी खुश्क हो जाए। अगर ऐसा हो तो फिर उसका वजू बातिल है, दोबारा उसे वजू करना होगा। यानी मुआनात का मतलब ये कि बग़ैर फासले के, और ये फासले का मतलब भी जो फुकहा ने बयान किया है वो उर्फ है। यानी एक आदमी नमाज पढ़ रहा है और वो रुकू के बाद समय अल्लाह में ऐसे ही खड़ा हो गया कमर पे हाथ रख के, जाने वाला जो गुजरने वाला वो देख रहा है कि ये नमाज पढ़ रहा है कि हल्टे मार रहा है ना, नमाज पढ़ रहा है या वर्जिश कर रहा है। अगर कोई ऐसा कह दे उर्फ में तो उसकी नमाज बातिल है। यानी मुआनात यानी तरतीब इसमें भी शर्त है लेकिन बगैर फासले के। अच्छा हाँ, वजू और गुस्ल जनाबत में हम देखेंगे तो वजू में मुआनात शर्त है, लाजिम है, अगर उसकी रियायत ना हो तो वजू बातिल है। लेकिन जहाँ तक गुस्ल की बात है उसमें मुआनात की शर्त नहीं है। यानी फासला हो सकता है, जैसे हम सरो गर्दन धोए अचानक पानी बंद हुआ, फिर बाहर गए हम मोटर चालू किए, भले हमारे सर का पानी खुश्क भी हो गया हो, तब आए फिर हमने अपने राइट हिस्से को धोया सही, तो इससे भी नमाज क्या कहते हैं गुस्ल जनाबत बातिल नहीं होता। यानी गुस्ल में मुआलात की शर्त नहीं है, तरतीब ज़रूरी है लेकिन मुआलात नहीं है। या सर सरो गर्दन फिर उसके बाद दाहिना हिस्सा धोया, फिर अचानक चाय की तलब हो गई तो बाहर गए चाय वगैरह उन्होंने पिया, दोबारा आए चाय पीने के बाद फिर अपने लेफ्ट हिस्से को धोया, तो उनका गुस्ल सही है। तो बहरहाल ये तरतीब और मुआलात ये इस्तिलाहात आप सुनते रहते हैं अक्सर आमाल में, अमल के सही होने की शर्त के उनवान से इसे बयान किया गया है। खुदावंद आलम की बारगाह में दुआ है खुदावंद आलम हम सबको सही अहकाम की रियायत करते हुए, अहकाम की पाबंदी करते हुए उस अमल को बचा लाने की तौफीक अता फरमाए। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد